आज विश्व साइकेल दिवस ए उपलक्षे आचिवर्स फाउंडेशन और आचिवर्स न्यूज तरफ आपण मानक अनेक अनेक शुभेच्छा और अभिनंदन। आज दिन एक महत्वपूर्ण दिन। आमने जेते एडवांस रे पहुँचले भी साइकिल गोटे एते आवश्यक आममानक स्वास्थ्य विशेष करी पिलादिन कथा आपण मन पकातु। जो साइकिल टे समस्ते से व्याकुल थिले एवं साइकिल ही तांकर सर्वस्व भी थिला, से दिन आज पहुँची जाइए। जो कोविड-19 आज सारा विश्व को ग्रास कर आवश्यकता पड़ी आपण मानकर साइकिल को नहीं चलिया। साइकिल माध्यम आम तीनोटी जिनस पाइपे। एक स्वास्थ्यगत दृष्टि आम उत्तम पदक्षेप नहीं पार्चे, ता सहित वर्तमान परिप्रेक्षी सामाजिक दूरता ये गोटे विशेष उपकार आसपार। तेणु साइकिल दिवस रे आज आम एक शपथ नवा जे आगामी दिन में पॉल्यूशन फ्री करने सहित ये जो महामारी चली दूर करने सहित निजर स्वास्थ्य को उत्तम बाटरे नवाई ये गोटे बलिष्ठ पदक्षेप आम आम एक प्रयास माध्यम रखा जे साइकिल को नीतिदिन आम आवश्यकता मुताबक व्यवहार करी तार सदुपयोग करिवार सहित निजको सुस्थ रखिबा। धन्यवाद।